जितनी देर आप कह रहे हो ना इतनी देर में तो ले लो। और चाचू है बढ़िया। अब इनको एसिडिटी है तो ये थोड़ी सी कुर्सी दोनों हाथ दिया चेहरे के नीचे रख लो, ऐसे देखो। अरे परमानेंट खोल दो। इससे ज़्यादा तो देना ही है, बहुत हल्का है। नहीं वो